हेलो दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हो। आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। एक बार कनौजिया व्लॉग में आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया उनका तहे दिल से स्वागत है, और जिन्होंने नहीं किया है वो लोग कर लीजिए। तो उन लोगों के लिए स्वागत के लिए हम खड़े हैं और बैठे हैं आप लोगों को नया नया वीडियो बना के देने के लिए। और मेरे चैनल में अगर नए हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सभी लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए, ताकि लोगों तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। मेरा मेन मोटिव यही है कि आप लोगों को सही जानकारी देना। अब भाई लोगों 14 तारीख से जो है खादिम से शून्य में ट्रांसफर होने की प्रक्रिया चालू हो जाएगी। जिन लोगों ने अपने कफिल या स्पॉन्सर ढूंढ लिए हैं उनका काम कल से ही स्टार्ट होना चालू हो जाएगा। बहुत ही आसान तरीका है, इसमें कोई आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और बहुत इजीली काम होगा। कोई ज़्यादा फीस भी नहीं है, नॉमिनल फीस है 50 KD जो फीस है गवर्नमेंट का। 10 KD 1 साल का, अगर 2 साल का लगाओगे तो 20 KD आएगा, 1 साल का लगाओगे तो 10 KD आएगा। ठीक है, उसके बाद में जो आपका इंश्योरेंस का पैसा आएगा वो अलग से होगा। जी हाँ, ये चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कहीं आप लोग बोले कि उसी में इंश्योरेंस का आपको अलग से पे करना पड़ेगा। सब कुल मिला के 100-120 KD के आसपास में 1 साल का खर्चा आएगा। तो भाई लोग ये सुनहरा मौका है, गोल्डन चांस है आप लोगों के पास में कि जो लोग, क्योंकि गवर्नमेंट को भी पता है कि 50% खादिम का आदमी जो है बाहर काम करता है और हर कंपनियों में। तो इसके लिए आप लोगों के लिए चांस दिया गया है कि आप लोग जब वहीं पे काम कर रहे हैं तो अकामा लगवाने से पहले जिस जगह काम कर रहे हैं अपनी सैलरी की बात कर लें, रहने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, पूरी बातचीत करने के बाद में ही आप लोग अकामा लगवाएं। अभी 2 महीने का टाइम है, 2 महीने के बाद में फिर यही चालू हो जाएगा। जैसे अभी चेकिंग चालू हो रखी है, उसके बाद में जो पकड़ा जाएगा भैया फिर उसको कोई नहीं बचा सकता है। तो ये चीज़ों का आप लोग ध्यान रखिएगा। और एक कंपनी का मैं देता हूँ, उसमें क्लीनिंग के काम के लिए बहुत सारे वर्कर चाहिए। मैं उनका फ़ोन नंबर डाल दूंगा इसमें, तो आप लोग वहाँ पे भी CV डाल के अपना जो लोग क्लीनिंग के काम में हैं तो वो लोग उसमें भी अपना आगे बात करके, अगर उनका सेट होता है, कंपनी रूम दे रही है, रहना दे रही है और आपको सैलरी रहना देगी, खाना नहीं देगी शायद। वो आगे चल के आप लोग बात करोगे तो खाने का क्या प्रोसीजर है वो बताएंगे, खाने के पैसे देंगे कि खाना देंगे। बहुत से लोग क्लीनिंग के काम में भी हैं तो उन लोगों का भी फायदा हो जाएगा। जो खादिम के आदमी हैं उसमें ट्रांसफ़र कराना चाहें तो ट्रांसफ़र करा सकते हैं। आज मैं एक जगह घूमने गया था तो वहाँ पे गोल चक्कर के पास में बोर्ड लगा था, तो मैंने उसका फ़ोटो खींच लिया, तो वो मैं उसमें फ़ोन नंबर के साथ में डाल दूंगा। तो आप लोग वहाँ से उस नंबर पे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके, बहुत से जैसे भी तालाबाद की डिलीवरी कंपनियां हैं बाइक वाली, बहुत से भाई लोग उसमें जा सकते हैं तालाबाद की कंपनियों में। तो वो लोग आपका बाइक का लाइसेंस भी बनवा देंगे। यहाँ पे बहुत फ़ायदा होने वाला है अभी। अगर इस मौके को भी आप लोगों ने नहीं उठाया तो ये फिर आप लोगों के लिए समझ लो गोल्डन चांस मिस कर दोगे। तो उसके बाद में भाई लोगों फिर आप लोगों के लिए काम करना मुश्किल पड़ जाएगा। तो इसलिए आप लोग कोशिश करिए कि इन जो 12 सितंबर तक का टाइम मिला है उसमें आप लोग अपना ये काम पूरा करवा लें। तो इसमें आप भी परेशान नहीं होगे, जिसके पास काम कर रहे हो वो भी नहीं परेशान होगा, और आपका स्पॉन्सर भी परेशान नहीं होगा, और आपके घर वाले भी नहीं। क्योंकि यहाँ से कोई जाना भी नहीं चाहता है, सबको काम चाहिए, रोजगार सबको चाहिए। रोजगार के लिए हर आदमी यहाँ पे पड़ा है। तो इसलिए अच्छा है आप किसी अपनी कंपनी में बात करके अपना कामा लगवा लें। सुरक्षित रहें, सेफ रहें, जहाँ पे भी रहें अच्छे तरीके से रहें। मेरी सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं हैं। बाकी आगे ऊपर वाले की मर्जी, जो ऊपर वाले के हाथ में होगा उसको कोई नहीं रोक सकता है। बाकी हमारी यही आप लोगों से प्रार्थना है कि आप लोग जो है स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और जहाँ पे भी रहें अच्छे तरीके से रहें। धन्यवाद, नमस्कार, मिलते हैं फिर कल एक नए वीडियो में। शुक्रिया।